बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह तुहाडे भाई दी चावलों की फसल पक के तैयार हो गई है। तो अज असी आदि करांगे कटाई। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अबू होना ने कट्टी दी है, कुछ जनाब है थोड़ी जी खेत रह गया तो इनू अज असी कटांगे। कट के इनू कुछ दिन वास्ते छड्ड दांगे ताकि जेहड़ा न इहदी पराली अच्छी तरह सुक जे तो फिर इहदी जिहड़ी है फंडाई शुरू करांगे। तो चलो आओ शुरू करने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह खेत साड़ा सारा कटिया गया तो असी इनू कुछ दिन वास्ते ऐसे तरह रहन देंगे ताकि जी अच्छी तरह यदि पराली जी सुक जे, क्योंकि पराली अच्छी तरह सुक जे तो जानवरों के काम आती है, चारे के काम आती है। इस वास्ते इनू कुछ दिन वास्ते छड़ देंगे ताकि जोड़ा अच्छी तरह सुक जे। सुकन तो बाद ये मजूले बनांगे तो फिर यदि फंडाई करांगे। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह खेत तुहाडे भाई दा सुक गया। हुण असी ओहदे बनांगे पूले। ते ए पराली है, इनू असी पहले अच्छी तरह गिल्लियां कर लांगे ताकि जेहड़ा न पूले मजबूत बजे जाणगे, पराली टुटेगी नहीं। ਇਹਦੇ ਅਸੀਂ सब तो पहले इनू असी गिल्लियां कर लांगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मजूले बनने का फायदा है कि तुहाडी जिहड़ी चावलों की फसल है ना, ये आसानी नाल जिहड़ा ना ਇਹਦੇ दाने आसानी नाल झड़ जाते हैं, ज़ाया नहीं होंदी। दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह मजूले साढ़े सारे खेत दे बच गए हैं। हुण असी इनू एक जगह ते इकट्ठियां कर लांगे, फिर यदि असी फंडाई शुरू करांगे।
दोस्तों ऐसे तरीके नाल पूरे खेत के मजूले असी इस कपड़े ते रख देंगे तो फिर इंशाअल्लाह ड्रम रख के इसकी फंडाई शुरू करांगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ड्रम दोस्तों इस वास्ते रखा जाता है ताकि जोड़े है चावल ने यह ड्रम नाल आसानी नाल झड़ जाते हैं। ड्रम के उत्ते जोर ना मारन नाल दाने जोड़े ने आसानी नाल जोड़े ने अलहदा हो जाते हैं, तना अलहदा हो जाता है। यह पराली जी है जानवरों के चारे के काम आती है। ये ड्रम हिलदा पिया सी इस वास्ते मजूले विच साइड ते रखे ना ताकि ड्रम हिले ना। दोस्तों ऐसे तरीके जड़ा एक एक मजूला लैके तो फंडते जावांगे। फंडो फंडो तुम चाचू। दोस्तों सारे खेत अज फंडना है लाजमी। तो हूँ नमाज मगरब का टाइम हो गया, मैं नमाज पढ़ने वास्ते जा रहा क्योंकि काम तो होंगे रहने ने। नमाज जरूर पढ़नी है, काम होए या हो ना होए नमाज लाजमी है। सब तो पहले नमाज फिर दूसरा काम। तो तमाम दोस्तों अगे मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी दरखास्त है, मेरा पैगाम है। पिछली वीडियो च मैं दोस्तों अगे मैसेज किया ही क्योंकि अगर दुनिया और आखरत ते कामयाबी चाहते हो तो दोस्तों नमाज की पाबंदी करके देखो। इंशाअल्लाह नमाज की पाबंदी करोगे तो तुहाडी दुनिया और आखरत बेहतर होएगी। दुनिया ते भी कामयाब होगे तो आखरत ते भी अल्लाह ताला तुहानू कामयाबी अता फरमाएगा।
ਦੋਸਤੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੂੰਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਭਾਈ ਦੀ ਫੰਡੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਸਮ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ ਦਾ ਸੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਜਲਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਇਆ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫੰਡੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਸੂਣੀ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਘੱਟ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਖੇਤ ਵੇਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਸਵੇਰ ਇਹਦੇ ਚੋਂ ਪਰਾਲੀ ਕੱਢਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਚ ਜਨਾਬ ਹਲ ਚਲਾ ਕੇ ਤੇ ਗੰਦਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਰਾ ਦਾਂਗੇ। ਕੁਛ ਮੂੰਜੀ ਮੈਂ ਤੋੜਿਆਂ 'ਚ ਪਾ ਲਈ ਹੈ, ਕੁਛ ਮੈਂ ਤੋੜਿਆਂ 'ਚ ਪਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਲੈ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਬਿਸਮਿल्लाह रहमान रहीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बोरा हो गया साडा।